ओ वाह एलिफेंट, वेरी नाइस। ये देखो बच्चों कितना प्यारा एलिफेंट है, वाह। चलो इसको हम चला कर कहीं लेकर चलते हैं। और ये इधर छोटा वाला एलिफेंट, ओ वाह ये डांस भी करता है, वेरी नाइस। चलो तुम यहाँ पर सीधे हो जाओ। ओ ये चलता ही नहीं है, चलो उसको वहीं रहने देते हैं। ये रहा हमारा बड़ा वाला एलिफेंट। और ये कौन है? ओ वाह स्कूटर वाला बॉय, वेरी नाइस। चलो इसको चला कर देखते हैं। ये देखो बच्चों इसके नीचे यहाँ पर बटन भी है। ओ वाह देखो कितना तेज दौड़ता है, वेरी नाइस। ये देखो बच्चों स्टंट भी करता है, वाह वेरी नाइस। वो इस बॉक्स के अंदर क्या है? ओ नो ये तो काव है, वाह। चलो इसको भी हम बाहर निकालते हैं यहाँ से। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखो बच्चों ये रही हमारी काव। चलो अब इसको हम चला कर भी देख लेते हैं। यहाँ से हो जाती है ऑन, वाह वेरी नाइस। ये देखो बच्चों कितनी फास्ट है, ओहो देखो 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 हमारी काव, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। तो चलो अब इसको हम यहाँ पर रख देते, तो वेरी नाइस। चलो इसको हम यहाँ पर रख देते हैं। यहाँ बैठ जाओ तुम, और एलिफेंट दादा तुम भी यहाँ पर बैठ जाओ। ओ नो ये स्पाइडरमैन किसको गोली मार रहा है? ओ ये तो इधर गुड़िया की तरफ गोली मार रहा है। नहीं नहीं स्पाइडरमैन दादा उनकी तरफ गोली मत चलाओ, चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ। ओ वाह रिमोट, इसके अंदर क्या है? जेसीबी, ओ वाह। चलो इसको हम बाहर निकालते हैं, वेरी नाइस। बच्चों कितने सारे खिलौने आज हमारे पास। ये देखो कितनी प्यारी जेसीबी है, वाह। चलो इसको हम चला कर देखते हैं रिमोट से। ये रहा इसका रिमोट, वाह। आगे पीछे भी होती है, वेरी नाइस। चलो यहाँ पर चला कर देखते हैं। ओ आगे गई, वाह पीछे आ गई, ओ वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों कितना प्यारा टॉय है ये, आगे भी जाता है पीछे भी आता है, वेरी नाइस। चलो हम इसको यहाँ पर रख देते हैं। आ जाओ तुम यहाँ पर पीछे, वाह। ये देखो बच्चों बहुत ही बढ़िया बढ़िया टॉय हमारे पास। और ये इसका रिमोट, चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ। अब कौन है? ओ वाह ये देखो कितने सारे खिलौने हमारे पास। ओ ये तो साउंड भी करते हैं, वाह वेरी नाइस। लेकिन ये किसको देख रहे हैं इधर? ओ लगता है ये इधर इनर सुपरमैन को देख रहे हैं, वाह। ओ ये सुपरमैन लगता है यहाँ पर लड़ाई कर रहे हैं। चलो इनको हम गन से उड़ा देते हैं। चलो चलो चलो, एक गया, दूसरे को भेजते हैं। दूसरे तुम भी जाओ। अब तीसरे को भेजते हैं हम। तीसरे वाले भाई साहब तुम भी जाओ। अरे हल्क में बहुत ही पावर है, ये 2 गोली में मरेगा। ये लो ये भी मर गया। हमने सबको मार दिया है क्योंकि ये लड़ाई कर रहे थे। लड़ाई करना बहुत ही गंदी बात है, आपस में प्रेम से रहो, वेरी नाइस। चलो अब हम और खिलौनों को देखते हैं। ओ रुहुल, वाह ये देखो रुहुल दादा, ओ वेरी नाइस। और ये कौन है? ओहो हेलीकॉप्टर, वाह। चलो इसको उड़ाते हैं, इसको यहाँ पर लैंड करा देते हैं, वाह। और क्या क्या है? ओ वाह रेसिंग कार, रेड वाली, वेरी नाइस। ये देखो बच्चों कितनी फास्ट है ये। और ये कौन है? ओ ये तो वो स्कूटर वाली गुड़िया है, वेरी नाइस। ओ इसके अंदर क्या है? ये डोरेमोन वाले बक्से में। चलो इसको हम अनबॉक्स करके